तो जदि आपण मैंने फ्रिज किनिबा प्लानिंग रे अछंती ता भी बहुत बढ़िया फ्रिज टॉप लेवल रो फ्रिज आ भी कम प्राइस रे ब्रांडेड फ्रिज ताला आपण माने किनि पारिबे। मु आपन को 3-4टी फ्रिज कहबी। प्रथम फ्रिज होची सैमसंग रो 183 लिटर 4 स्टार रेटिंग आपन मिल जो 15,790 टंका। आ जो सेकंड फ्रिज होची वोल्टास कंपनी जो टाटा कंपनी तार होची 11,790 रे किनि पारिबे। तापर होची हायर कंपनी लो 190 लिटर रोची एटा आपण 14,990 टंका रो किनि पारिबे। व्हीलपुल रोची बहुत टॉप लेवल 2 स्टार हेने भी सेटा बहुत भलो आपण माने नै पारिबे 11,790 माने कम से कम हिसाब कले आपण माने 12,000 बा 11,000 समथिंग रु नेकी 15,000 भीतर आराम से सिंगल डोर भलो फ्रिज ऑर्डर करि पारिबे। स्क्रीन ले लिंक अछि जल्दी जल्दी जाई चेक आउट करंतु। चैनल को सब्सक्राइब करंतु एबडी लेटेस्ट अपडेट पाई। थैंक यू। जय जगन्नाथ।